दोस्तों, ये हमारा आज का प्रोग्राम है। ब्रास का मटेरियल है, इस पे टेपर टर्निंग है और पीछे का साइड इंच की चूड़ी है 12G। इसका प्रोग्राम हमने चैनल पे पहले डाल रखा है, ये देख सकते हैं। ये इंच की चूड़ी है 12G का और ये बोर है। और उसके बाद यहाँ से ऊपर टेपर टर्निंग है और इधर हेक्सा है, जिसको खोलने के लिए ये वाल्व है, जहाँ पानी की फिटिंग होती है उसमें ये वाल्व को लगाया जाता है। इसका वीडियो हमने डाल रखा है अपने यूट्यूब चैनल पे, अमर CNC लर्न पे, और फेसबुक पे भी डाल रखा है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं।